हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सब लोग कैसे? आशा करते हैं अच्छे होंगे। हमारे ब्लॉग में आप लोगों का स्वागत है। तो आज सुबह सुबह के 7 बज रहे हैं और हमारे यहाँ चाय वाय बन गए। अब आप लोग पी जा चल रहे चाय पी। आप लोगों ने दिखा रहे हैं, आप लोग ऐसे ही हमारे ब्लॉग में बने रहना। दोस्तों आ जाओ चाय पीने। देखो हमारे यहाँ बनी है चाय। तो पता है क्या चाय बनी है? चावल जरगा का ध्यान में गए सी गए तेज रही। देखो मेरे यहाँ आया काली चाय बनी है। हमारी तबीयत नहीं सही, जुकाम बुखार 8 दिन से है। काली चाय बना है गुड़ का, अदरक सब कुछ डाल के। देखो देखो जुकाम में आया भैया मेरे घर चाय पी जाए थे। चाय बहुत जोर जरूरत है। हमारे पिता को देख लिया गिराता है या बैठ के इनके स्कूल नहीं जाते। मन कहता बेचारे की आँखी थी यार, डराफ मंगवा हुआ है। डराफ एक बार सवेरे डलवा लिए कि डलवाइए ने कहीं रात ना मार आँखी चपक गया। अम्मी का छड़ाओ माँ आँखी, इनका ही काम है। तो गाइस आप लोगों के यहाँ चाय वाय बन गए? आप लोग चाय वाय भी पीछे थे या नहीं? आप लोग कमेंट करके बताना। और हमारी आवाज़ से तो आप लोगों की लागत भी है हमारी तबीयत नहीं सही। और हमारी तबीयत जैसे अम्मी खत्म हुई तब से हमारी तबीयत नहीं सही। तबीयत में बुखार में ठिकावे नहीं करता है। आज जाइए खून जांच करवा के दवाई करेंगे, पता नहीं कौन सा बुखार आएगा। 2 दिन 4 दिन ठीक रहा तो उसके बाद में फिर वैसे हो जाते हैं। तो गाइस हम जा रहे हैं सब्जी चाह रहे हैं। आप लोग ऐसे ही बने रहना हमारे ब्लॉग में, ठीक है? तो गाइस देखो हमें ससुर जी भैया बाजार में चौकीदार है। तो हमारे घर ढेर सारी सब्जी आवत है। कल रात में तबीयत सही नहीं रही तो ऐसे ना ऐसे ना दी आधी उनके पापा बेचारी ना आधी नहीं बेचारी काबुल में 4 भी सही से रख ली। देखो खीरा कैसे मिले हैं, मोटे मोटे तगड़े तगड़े खीरा मिले हैं। दरान दरान खीरा मिले हमारे तो बाजार में चौकीदार है बाजार में। तो ढेर सारी सब्जी मिली है। कोड़ा देखो और ये भी मिला है, करेला भी मिला है। जी के घर में सब्जी के जरूरत है हमारे घर से आए ले जाए। हमारे घर में बहुत सारी सब्जी मिलत है। बकरी भी खात थी, गैया भी खात है। और मिर्ची देखो हरे हरे मिला, बिल्कुल ये तीत नहीं ना, मिर्च बिल्कुल तीत नहीं है। जैसे तीत है ना, अब ये सब्जी कुछ अच्छा नहीं लगा था। तो गाइस आप लोगों के यहाँ खाना वाना बन गया नहीं बना? हमारे यहाँ भैया आधा खाना बन गया आधा बने का है भाई। पता है आधे का खाना वाना है। इनके पापा की ड्यूटी जाकर रहा, इनके पापा का आलू भुजिया सब्जी बना दी ना, रोटी बना दी ना, खाए गए। चावल बन गया, चाय बन गए। दीपांशु का आटा रखा है, इनका भी पराठा बनाने का है। और चलिए सब्जी बना ली सबका घर के टाइम। अभी घर वालों का सब्जी नहीं बना, बाकी स्कूल का ड्यूटी का सब्जी बन गया। इनके पापा ड्यूटी गए, दीपांशु जाता है नहाए है, वो जाता है स्कूल। कहता है आज अम्मी मेला जाता है, आज अष्टमी है, आज आया मेलावा है। आए फिर जाए लौट के सबके साथ है। ऐसे 3-4 बजे के बाद मेला लगा, 3 बजे तुम्हारा छुट्टी हो जाता है। 500 में भैया तबीयत नहीं सही, आँखी उठी है बेचारे। एक दिन डरा दरुआ दिन डरबो बनाए करती। तो कैसे आप लोगन के यहाँ काय सब्जी बनती है? हमारे यहाँ तो भैया आलू बैगन की सब्जी चाह रही बनाओ, वैसे कुछ अच्छा नहीं लगा, तबीयत नहीं सही रहा था। चाय अपना अच्छा बनाओ, कुछ नहीं अच्छा लगा था। और क्या बताएं आप लोगों से।